आज मैं आपको विटामिन सी से भरा एक ऐसा फेस मास्क बताऊंगी जो आपकी स्किन को एकदम ब्राइट और ग्लोइंग बना देगा। इस फेस मास्क के लिए आपको चाहिए 2 स्पून ऑरेंज पील पाउडर। मैं एब्स गुडनेस का ऑरेंज पील पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसमें ऐड करना है कच्चा दूध। मिक्स इट वेल एंड ये फेस मास्क तैयार है। इसे अपने चेहरे पे 15 मिनट के लिए लगाइए और फिर पानी से धो लीजिए। आप इसके रिजल्ट से हैरान रह जाएंगे। ये फेस को एकदम ब्राइट बना देता है और डार्क स्पॉट्स कम कर देता है। आप भी इस फेस मास्क को जरूर ट्राई करें और अपने रिजल्ट्स कमेंट सेक्शन में बताएं। Click here to buy the orange peel powder.